खड़ा खड़ा रख, अब खड़ा रख, खड़ा खड़ा रख ऐसे। हाँ, पानी वाला जगह में डाल। पानी से ऊपर जो पत्थर आ गया ना उसको छोड़ दो। अब इधर डालो, इधर इधर उस साइड में जहाँ पानी दिख रहा है पत्थर दिखाओ, वहाँ जहाँ तू पैर रखा है वहाँ पर डाल। हाँ, खड़ा डाल, खड़ा डाल, खड़ा डाल। हाँ, खड़ा डाल, ठीक है। अब जहाँ पैर रखा है वहाँ पर डाल। और बड़का चटनवा को यहाँ कोना में डालना, ये वाला कोना में। जाने के लिए तो आसानी बुझे। ले, आराम से दे। पकड़ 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 पकड़। हाँ हाँ, वहीं डाल। हाँ हाँ, बस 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 बस, छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे, सरियाओ मत। चल, अब ये वाला पत्थर ले और वहाँ डालेगा। यहाँ नहीं नहीं, ई पाइप का सीध में। यहाँ। हाँ हाँ हाँ। पाइप फिक्स हो गया, टाइट हुआ पाइप, सीधा हुआ पाइप। पाइप तो सीधा में है। चलो ठीक है। अब एक काम करो, जाओ गिट्टी लाओ, गिट्टी। गिट्टी कहाँ है? वहाँ वहाँ वहाँ, लंबा क्या हो? जल्दी जल्दी ला के डालो। हाँ चल, तुम भी आ जा, जल्दी जल्दी आएगा ना। ऊपर से ही डालेगा, कोई दिक्कत नहीं है उसको, ऊपर से डालेगा। कोड़ी लेते जा, कढ़ाई लेते जा, कढ़ाई भी लेते जा, कढ़ाई से भी डाल, कढ़ाई से ठीक डलाएगा। लाई लाई पेटवा दे दीजिए। चोरी तो नहीं की है। जल्दी लाओ, जल्दी लाओ गिट्टी। डाल। हाँ, कढ़ाईवा से तो सटासट लाता रे, कढ़ाई से सटासट लाता। एक ठोर कढ़ाई जुगाड़ करो ना, सटासट लाओ। कढ़ाई से जल्दी आता है ना। रेन वाटर हार्वेस्टिंग प्रोसेसिंग इन Sri Ram apartment in Hesag area, Ranchi Municipal Corporation. This is a site of Ranchi Municipal Corporation of rainwater harvesting system installation in Sri Ram apartment. This is a processing of safe water and underground water level protected method.
First of all, stone filling in lower level of tank, then chips filling second level of tank, and third the sand filling of level of third. It is a upper layer, and this is a second layer, and filter pipe set in middle of tank. This is a automatic water pressure borewell system.